नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि हार्ड डिस्क का एरर क्या शो होता है। जैसे कि हमारे इस डीवीआर में देखिए नो डिस्क शो कर रहा है और ये बीप का साउंड आ रहा है। इसका मतलब ये हार्ड डिस्क जो है एबनॉर्मलिटी शो कर रहा है डीवीआर। तो इसको चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए जैसे इसमें हार्ड डिस्क जो है ऑफलाइन नो डिस्क शो कर रहा है, ऑफलाइन शो कर रहा है। तो इसको हम चेक करते हैं कि क्या फॉल्ट हो सकता है। तो देखिए इसके लिए हमें सबसे पहले मेन मेन्यू में जाना है, पैटर्न ऑन कर देते हैं और स्टोरेज में चेक करते हैं। स्टोरेज में डिस्क मैनेजर में जाएंगे, डिस्क मैनेजर में देखेंगे ये 00 MB दिखा रहा है। इसका मतलब हार्ड डिस्क इस डीवीआर में लगा ही नहीं है, या हो सकता है कि कनेक्शन प्रॉपर ना हो। तो हम इसको चेक करते हैं। इस डीवीआर में देखिए हार्ड डिस्क का साटा केबल जो है निकला हुआ है, इसलिए ये बीप साउंड कर रहा है। तो अब हम इसको लगा देंगे। ये एक्चुअल में हमने चेक करने के लिए किया था, तो ये हमने लगा दिया है प्रॉपर तरीके से। और ये देखिए हार्ड डिस्क शो करने लगा है। ओके फ्रेंड्स, एक प्रॉब्लम तो ये है कि आपकी केबल सही से नहीं लगी हो या इसके अंदर हार्ड डिस्क ही ना हो। सेकंड क्या होता है कि कभी जो है हार्ड डिस्क जो है फुल हो जाती है, तो वो भी बीप करती है। तो उसके लिए भी आपने इसको सेलेक्ट करना है और फॉर्मेट कर देना है। जैसे आप पासवर्ड डाल देंगे, रॉन्ग पासवर्ड @123। इस तरह से हार्ड डिस्क आपकी फॉर्मेट हो जाएगी और आप अप्लाई कर देंगे इसको। तो इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व कि या तो आपका हार्ड डिस्क ही खराब होगा। हार्ड डिस्क अगर खराब होगी तो आपने नई हार्ड डिस्क लगा के देखनी है। और फिर भी अगर नहीं चलता है तो आपने डीवीआर को एक बार चेंज करके देखना है, जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।